5025 BMW 5 सीरीज़। इसका लेफ़्ट का हेडलाइट का DRL काम नहीं कर रहा है, तो देखिए ब्लास्टर पूरा जल गया है। ये देखिए इसकी LED डैमेज है, ये चालू है, ये डैमेज जल गई है। और देखिए अंदर से LED पूरी मेल्ट हो गई है। ये देखिए ये ओके है, ये भी हल्का है और ये पूरी जल गई है। देखिए ये देखिए